Hello students, I am Akhilesh sir, brought a new video for you on global warming. Students, in the previous video, we understood about acid rain and its damaging effects and also studied a case study on Taj Mahal. Now, in this video, I am going to discuss with you about global warming. What is global warming? So friends, global warming is the rise in the temperature of Earth due to increase in greenhouse effect. बच्चों, global warming का मतलब है कि धरती के तापमान में वृद्धि होना, धरती के औसतन तापमान में वृद्धि होना ग्रीन हाउस इफेक्ट के बढ़ने के कारण. चिल्ड्रन, आई एम गोइंग टू शो यू ए पिक्चर बिकॉज नाउ क्वेश्चन अराइजेज दैट व्हाट इज ग्रीन हाउस इफेक्ट. सो इट इज इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड व्हाट इज ग्रीन हाउस इफेक्ट. सो फॉर अंडरस्टैंडिंग ग्रीन हाउस इफेक्ट, I am showing you a picture. Children, as you are seeing, you are watching that I have drawn a sun. There is earth. You can see here, this is our earth. And this is earth surface. This is earth surface. Now, come here. This is ozone layer of earth. Ozone layer of earth. Next is earth's atmosphere. This is earth atmosphere. Generally, from sun, three type of rays are releasing. One is ultraviolet rays, second is visible rays, and third is infrared rays. As you can see here, ultraviolet rays is coming towards ozone layer of the earth. Ozone layer of the earth, and it is reflecting back. Ultraviolet rays are reflected back from ozone layer. Now, as far as visible rays are concerned, visible rays can come to Earth's surface. Visible rays are good rays. It is good for our health, good sunlight, and these rays can come to Earth's surface. As far as infrared rays are concerned, infrared rays are also coming towards Earth's surface. It can also come to Earth's surface easily. But after reaching Earth's surface, it is reflected back. When it is reflected back, in upward direction, so there is Earth's atmosphere outside. Over the ozone layer, you can see there is Earth's atmosphere. So these infrared rays are trapped. These infrared rays are trapped in the Earth's atmosphere because there are some gases in Earth's atmosphere like CO2 means carbon dioxide gas, CFCs means chlorofluorocarbon gas, and water vapor. These three types of gases are present in Earth's atmosphere, which throws back
the infrared rays towards Earth's surface. Means once again infrared rays come back to the Earth's surface. Now, because of infrared rays, Earth's surface get heated. Earth's surface get heated. And as far as these gases are concerned, carbon dioxide gas, CFC gas, and water vapor, these gases are called greenhouse gases. So ultimately, when our Earth's surface become warm because of infrared rays, this heating is called greenhouse effect, because this effect is happened due to greenhouse gases like carbon dioxide gas, CFC, and water vapor. So this is greenhouse effect. बच्चों, ग्रीन हाउस इफेक्ट को हम हिंदी में समझ लेते हैं। जैसे कि आप ये देख रहे हैं कि ये अर्थ का सरफेस है, ये हमारे अर्थ की सरफेस है, उसके ऊपर आप देख रहे हैं ओजोन लेयर है। ओजोन लेयर होता है अर्थ के सरफेस के बाद, ओजोन लेयर होता है, और उसके बाद अर्थ का एटमॉस्फेयर होता है। ये धरती की सतह है और ये ओजोन की परत है और ये धरती की वातावरण है। तो सन से यानी कि सूरज से तीन तरह की किरणें निकलती हैं, जिसमें पहला है अल्ट्रावायलेट रेस, यूवी रेस, दूसरा है विजिबल रेस, और तीसरा है इंफ्रारेड रेज, इंफ्रारेड किरणें और विजिबल किरणें। तो ये अल्ट्रावायलेट किरणें, तो ये तीनों किरणें, जिसमें से अल्ट्रावायलेट किरणें ओजोन लेयर तक आती है और वहां से टकरा के वापस चली जाती है। अल्ट्रावायलेट किरणें जो होती है, जो ओजोन लेयर तक आकर टकराकर वापस चली जाती है। विजिबल रेस, विजिबल किरणें, ये धरती की सतह तक आराम से आ सकती है। ये किरणें हमारे स्वास्थ्य के लिए जरूरी है, ये अच्छी धूप है इसलिए हमारे स्वास्थ्य के लिए जरूरी है। विजिबल रेस गुड फॉर हेल्थ। इंफ्रारेड रेस, ये जो किरणें होती हैं, इंफ्रारेड किरणें, ये धरती की सतह तक आ सकती हैं, लेकिन आने के बाद ये धरती की सतह से टकरा कर वापिस लौट जाती है अर्थ के एटमॉस्फेयर की तरफ, अर्थ के धरती की वातावरण की तरफ वापिस लौट जाती है। लेकिन वापिस लौटते समय, क्योंकि धरती के वातावरण में खास करके तीन तरह के कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी कि सीएफसी, और वाटर वेपर, ये तीन तरह के गैस पाए जाते हैं जिसे हम ग्रीन हाउस गैसेस कहते हैं। ये ग्रीन हाउस गैस इंफ्रारेड रेज को वापिस अंदर की तरफ धकेल देते हैं, अर्थ के सरफेस की तरफ धकेल देते हैं, यहां पर धकेल देते हैं, और इस वजह से हमारी धरती गर्म हो जाती है। और ये गर्मी हमारे अर्थ के लिए जरूरी है। बहुत ज्यादा धरती का ठंडा होना भी अच्छी बात नहीं है और बहुत ज्यादा गर्म होना भी अच्छी बात नहीं है, पर जितनी गर्मी इस इंफ्रारेड रेज के वापस लौटने की वजह से होती है वो जरूरी है, उतनी गर्मी जरूरी है। इसलिए
ये ग्रीन हाउस गैस की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और वाटर वेपर, ये तीन गैसों की वजह से ये जो घटना घटी इसे हम कहेंगे ग्रीन हाउस इफेक्ट। एक्चुअली स्टूडेंट्स, इट इज इम्पॉर्टेंट दैट आवर अर्थ शुड बी रिमेन वार्म। धरती का गर्म रहना बहुत जरूरी है, बट एक्सेस हीटिंग, एक्सेस वार्मिंग ऑफ अर्थ इज नॉट गुड। बहुत ज्यादा गर्मी भी अच्छी बात नहीं है, एंड दैट इज हैपनिंग बिकॉज वी पीपल आर यूजिंग व्हीकल्स, रनिंग इंडस्ट्रीज, कटिंग ट्रीज। सो एक्सटेंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड गैस इज इंक्रीजिंग इन द एटमोस्फियर, एंड दैट्स वाई इंफ्रारेड रेज ऑफ द सन आर ट्रैप्ड इन लार्ज अमाउंट बाई द अर्थ एटमोस्फियर, एंड दैट्स वाई हीट इज इंक्रीजिंग ऑन अर्थ, विच इज कॉल्ड ग्लोबल वार्मिंग। बच्चों, हिंदी में समझ लेते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि अधिक गर्मी होना धरती पर अच्छी बात नहीं है। अगर जितनी गर्मी प्राकृतिक रूप से इंफ्रारेड रेज की वजह से होती है उतनी ही रहे तो अच्छी बात है, पर ये हो रहा है कि धरती पर गर्मी बढ़ती जा रही है। और ये कैसे हो रहा है? क्योंकि हम इंसान लोग गाड़ियों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, फैक्ट्रियां चला रहे हैं, पेड़ों को काट रहे हैं और भी बहुत कुछ ऐसी काम कर रहे हैं जिससे कार्बन डाइऑक्साइड का प्रमाण वातावरण में बढ़ रहा है। इसीलिए इंफ्रारेड रेज जो अर्थ के एटमॉस्फेयर में कैद हो जाती है कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से और दूसरे गैसों की वजह से, वो कुछ ज़्यादा ही कैद हो रही है, जितनी होनी चाहिए उससे ज़्यादा कैद हो रही है। इंफ्रारेड रेस कुछ ज़्यादा मात्रा में कैद हो रही है जिसकी वजह से धरती पर गर्मी ज़्यादा बढ़ रही है, जिसे हम ग्लोबल। लेट सी ए कमर्शियल यूज ऑफ ग्रीन हाउस इफेक्ट। इन कोल्डर प्लेसेस इफ फार्मर वांट टू ग्रो प्लांट्स विच आर फाउंड इन वार्मर प्लेसेस, सो दे मेक ए ग्लास हाउस इन द कोल्डर रीजन एंड ग्रोज द प्लांट्स इनसाइड द ग्लास हाउस एज यू कैन सी इन द पिक्चर। Now, when sunlight enters in the glass house, then sunlight is trapped inside the glass house. That's why heat is increased inside the glass house because plant produce carbon dioxide which maintain the heat inside the glass house, and also कार्बन डाइऑक्साइड इज ए ग्रीन हाउस गैस। सो प्लांट्स ग्रो इनसाइड द ग्लास हाउस वेरी इजीली, एंड दिस इज कॉल्ड कमर्शियल यूज ऑफ ग्रीन हाउस इफेक्ट। बच्चों, हिंदी में समझ लेते हैं कि ग्रीन हाउस इफेक्ट का व्यावसायिक उपयोग कैसे किया जा सकता है, उसे व्यवसाय में कैसे बदला जा सकता है, इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। किसी ठंडे जगह पर अगर कोई किसान चाहे कि उसे गर्म जगह पर पाए जाने वाले पौधों को ठंडे जगह पर उगाना है, जो पौधे गर्म जगह पर पाए जाते हैं वैसे पौधों को वो ठंडी जगह पर उगाना चाहता है, तो वो कैसे करेगा? इसके लिए वो किसान एक ग्लास हाउस बनाएगा जिसमें सूर्य की किरणें, सूरज से निकलने वाला धूप, वो अंदर जाकर ग्लास हाउस में कैद हो जाएगा जिससे
ग्लास हाउस के अंदर गर्मी बढ़ जाएगी, सनलाइट बाहर नहीं आ पाएगा, ग्लास हाउस के अंदर गर्मी बढ़ जाएगी। और पौधे कार्बन डाइऑक्साइड तो छोड़ते ही हैं, जो गर्मी को बनाए रखने में, ग्लास हाउस के अंदर गर्मी को बनाए रखने में मदद करेंगे। और पौधे का विकास बड़ी तेजी से होगा, इसे हम ग्रीन हाउस इफेक्ट का व्यावसायिक उपयोग कहेंगे। लेट्स सी हार्मफुल इफेक्ट्स ऑफ ग्लोबल वार्मिंग। फर्स्ट इज ग्लेशियर्स आर मेल्टिंग विच कन्वर्ट इंटू वाटर एंड दैट वाटर फ्लो इंटू सीज। इफ द लेवल ऑफ वाटर इन द सी इंक्रीजेस देन कोस्टल एरियाज विल बी सबमर्ज। नेक्स्ट इज क्लाइमेट एंड रेनफॉल पैटर्न आर चेंजिंग ड्यू टू ग्लोबल वार्मिंग। एंड दिस चेंजिंग क्लाइमेट एंड रेनफॉल पैटर्न विल अल्टीमेटली अफेक्ट एग्रीकल्चर। चलिए बच्चों इसको हिंदी में समझ लेते हैं। ग्लोबल वार्मिंग से होने वाले नुकसान, जैसा कि हम जानते हैं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, जो बर्फ के पहाड़ होते हैं, बर्फ के पहाड़ में चट्टान होते हैं वो पिघल रहे हैं और लगातार पानी में बदल रहे हैं। ये पानी बह करके समुद्र में मिल जाते हैं, जिससे समुद्र का जलस्तर बढ़ जाता है और उसकी वजह से समुद्र के आसपास का विस्तार पानी में डूब जाएगा। दूसरा है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जलवायु परिवर्तन हो रहा है और बारिश के तरीके में भी बदलाव देखने के लिए मिल रहा है। कभी भी बेमौसम बारिश हो जाती है, तो ये किस वजह से हो रहा है? ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। तीसरा है कि जिस तरह से जलवायु परिवर्तन हो रहा है और बारिश के पैटर्न में जो बदलाव हो रहा है वो अंतिम में खेती पर असर डालेगी, सबसे ज़्यादा असर वो खेती पर डालेगी।